गाड़ी जो है माशाल्लाह से स्टार्ट हो गई है। आइडल पर थोड़ी जो है ना वो हेजिटेटिंग कर रही है, हल्की सी जो है ना मिसिंग कर रही है। थ्रॉटल स्प्रे के साथ जैसे क्लीन होगी गाड़ी जो है ना ओके हो जाएगी। हाँ हाँ साहब सुनाएं, माशाल्लाह हो गई है आपकी गाड़ी स्टार्ट? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह हो गई। चले जी माशाल्लाह गाड़ी जो है ना स्टार्ट हो चुकी है, ये आप देख सकते हो। इसम का कवर लगाओ यार, बोल्ट इसके लगाओ, इसको टाइट करो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दुरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबीय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। डियर फ्रेंड, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेशुमार खुशियाँ अता फरमाए। फ्रेंड, ये हमारे पास सुजुकी आल्टो गाड़ी है। मॉडल कौन सा है सर? 2019 मॉडल गाड़ी ये है। गाड़ी जो है ना स्टार्ट नहीं हो रही। अभी भाई से पूछते हैं कि गाड़ी जो है ना उनकी बंद कैसे हुई है। तो कैसे बंद हुई है आपकी गाड़ी? भाई गाड़ी जतोई से बराबर आ रही है। मुल्तान शहर सुल्तान से पहले से ना थोड़ा थोड़ा मिसिंग किया, फिर बंद होगी। बंद हो गई है अभी। अच्छा, मीटर में कोई लाइट शाइट तो नहीं जली थी उस टाइम? मीटर में लाइट जलती है, जनरेटर वाली भी जलती है और दूसरी भी जलती है। दूसरी कौन सी जल्दी है बताएं? दूसरी है जलती है जो ऑयल सिलेंडर के ऊपर वो ग्रिप लगी हुई है ना। हाँ, ये वाली लाइट जलती है दूसरी। हाँ। तो फ्रेंड वो कह रहे हैं कि अल्टरनेटर की भी लाइट जलती है, लेकिन अल्टरनेटर जो है ना सही है। गाड़ी सलब सही उठा जाती है सुबह के टाइम। तो ये अभी ओके हो गया। सबसे पहले हम इसे स्कैनर लगाएंगे और स्कैनर में चेक करेंगे गाड़ी में जो है ना क्या कोड आ रहा है और किस वजह से जो है ना गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। अभी जो है ना इसका कोड चेक करते हैं और देखते हैं इसमें जो है ना चेक इंजन लाइट के रिलेटेड और अल्टरनेटर के रिलेटेड क्या कोड बन रहा है। जनरेटर के रिलेटेड जो कोड बन रहा है ना U2001 लिन लॉस्ट कम्युनिकेशन विद जनरेटर। अगर इसकी वायर ख़राब होगी या जनरेटर जो है ना 4 वायरों वाला लगा होगा तो जो है ना इसमें ये कोड बनेगा, या जनरेटर के अंदर जो है ना कोई एरर होगा। लेकिन वो कहते हैं कि फ़िलहाल जो है ना वो वर्क सही कर रहा है, लेकिन चेक इंजन लाइट के रिलेटेड जो है ना कोई कोड नहीं बन रहा है। अब ये है ना लाइसेंस पे सिलेक्ट करेंगे और देखेंगे कि गाड़ी जो है ना किस वजह से स्टार्ट नहीं हो रही है। एक RPM चेक करेंगे और दूसरा जो है ना इंजेक्शन पल्स चेक करेंगे। ये अभी जो 4 ऑप्शन है ना वो मैंने सिलेक्ट कर दिए। ऊपर जो है ना इंजेक्शन पल्स है, इग्निशन एडवांस है, इंजन स्पीड है और फ्यूल कट है। सेल्फ लगाओ यार गाड़ी को। अभी जो है ना मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या है। ये इंजन RPM बस करो। इंजन RPM जो है ना वो वर्क कर रहा है। इसका मतलब जो हमारा क्रैंक शाफ्ट पोजीशन सेंसर है ना वो ECM को सिग्नल दे रहा है, लेकिन ECM जो है ना वो आउटपुट नहीं निकाल रहा है। नहीं तो इग्निशन एडवांस जो है ना वो हमारी फ्लक्चुएट होती है। दोबारा लगाओ, से इंजेक्शन पल्स भी होती है और इग्निशन एडवांस भी होती है। ये बस तो आगे चल कर देखते हैं कि क्या कंडीशन है। ये आगे जो है ना हमने इसके बोल्ट वगैरह खोले हैं। 1 मिनट सब्र करो। ये हमने जो है ना ऑल ग्लास जो बल्ब होते हैं ना वो भी लगाया है और चेक करेंगे कि जो है ना इसमें पल्स भी आ रहा है कि नहीं आ रहा है। लेकिन जिस तरह से कंडीशन आ रही है ना उस वजह से जो है ना इसमें पल्स नहीं आएगा स्क्रीन पर। हाँ ठीक है, सेल्फ लगाओ। कोई पल्स नहीं है। बस अभी जो है ना ये कोयल निकालो। इस कोयल को जो है ना बॉडी के साथ ग्राउंड करवाओ। देखो इसमें है कोई करंट स्पार्किंग करती है कि नहीं करती। हाजी साहब लगाओ यार सेल्फ। सबर, बस थोड़ी और नीचे करो। हाँ कोई करंट नहीं। बस अभी जो है ना इसके अंदर कनेक्टर के अंदर हम चेक करेंगे कि इसमें जो है ना इग्निशन का करंट भी आ रहा है कि नहीं आ रहा कोयल के कनेक्टर में। लेकिन हमारी जो थ्रॉटल है ना वो वर्क कर रही है। थ्रॉटल हमें बता रही है कि इसमें जो है ना करंट आना चाहिए। तो जो है ना इसे देखते हैं। कनेक्टर हटाओ यार इसका, इसमें चेक करो इग्निशन का करंट आ रहा है इस कनेक्टर में। ये जो है ना इसका कनेक्टर है। ये जो आप इसकी वायर देख रहे हो ना इसमें इग्निशन करंट आएगा और ये दरमियान वाली जो आप वायर देख रहे हो ना इसमें जो है ना ग्राउंड आएगा। अभी जो है ना इसे चेक कर दें। इन 2 वायरों में लगाओ, टेस्ट लाइट जलती है कि नहीं जलती। एक दरमियान वाली में लगाओ। ये टेस्ट लाइट जो है ना ऑन हो गई है, इसमें जो है ना करंट आ रहा है। अभी जो है ना एक वायर इस वायर के अंदर लगाओ, ये वाली जो वायर है। हाँ अभी एक वायर को ग्राउंड करो। इधर लगा लो बॉडी के ऊपर। ये इसमें जो है ना इग्निशन का करंट भी आ रहा है, लेकिन जो है ना अभी जो है मसला जो है ना ECM के अंदर ही आ रहा है। ECM का फॉल्ट लग रहा है। लेकिन पहले जो है ना हम क्रैंक शाफ्ट पोजीशन सेंसर वो ओके वर्क तो कर रहा है, लेकिन उसमें जो है ना कंटिन्यूटी चेक करेंगे। मलिक हटना थोड़ा। ये जो है ना इसका कनेक्टर है क्रैंक शाफ्ट पोजीशन सेंसर का। इसका ग्रिप उतारो यार, इसमें चेक करो ग्राउंड और जो है ना इग्निशन करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा। कनेक्टर हटाओ इसका। क्रैंक शाफ्ट पोजीशन सेंसर का कनेक्टर है। एक लगाया हमने ब्लू वायर में और दूसरी लगा रहे हैं इसकी जो 3rd नंबर वायर है, लास्ट वाली लगाओ। ये इसमें जो है ना इग्निशन का करंट जो है ना प्रॉपर आ रहा है। ये देख हटाओ।
ऑफ हो गया, लगाओ। तो जो है ना ये बिल्कुल ओके है। अभी इसका जो ईसीएम है ना वो चेक करते हैं। टैपट कवर हमने खोला है। बाद दफ़ा जो है ना केम के ये जो टीथ है ना ये टूट जाते हैं, जिसकी वजह से गाड़ी जो है ना सलफ नहीं उठाती। हाँ मामू घुमाओ। अभी इसके जो टीथ है ना वो हम चेक करेंगे कि इसका कोई टीथ टूटा हुआ तो नहीं। अभी क्रिंग घुमाएंगे। हाँ यार घुमाओ क्रिंग। काबला लगता है काबला लगता है लूज हो गया है, काबला लूज हो गया लूज है। क्या चिल्ला था आपको दिखाना मुझे दिखाओ। 6 से 7 दिन पहले इन्होंने इंजन जो है ना ओवरऑल करवाया है। ये काबला जो है ना इन्होंने ये मेरे ख्याल में कोई टापा छापा खुलवाया है और इसका इंजन जो है वो ओवरऑल करवाया है। उसके बाद जो है ना ये इसका काबला जो है ना वो टाइट करना ही भूल गए। ये काबला लूज है, ये काबला ये देख रहे हैं। बाकी इसको जो है ना अभी टाइट करते हैं और उसके बाद जो है ना इसे सलाम मार के चेक करते हैं। ईसीएम भी हमने इसका खोला है। ईसीएम में जो है ना कहीं भी जो है ना डस्ट वगैरह या जो है ना कोई ऐसी जला हुआ नहीं है। अभी ईसीएम जो है ना वो मैं लगा रहा हूँ इसका। और इसका जो क्रैंक वाला बोल्ट लूज़ था ना, टाइट करना भूल गया था। ये हल्का सा टाइट किया था, फिर चलते चलते जो है ना वो लूज़ हो गया। उसको मैंने टाइट कर दिया। अभी लगाते हैं इसको सलफ, देखते हैं कि अल्लाह करम करेगा इंशाल्लाह। उम्मीद तो काफ़ी है कि स्टार्ट हो जाए गाड़ी, क्योंकि ईसीएम जो इसका है ना बिल्कुल ओके है। ईसीएम के कवर को अच्छी तरह से सिलिकॉन लगा करना हमने इसको पैक कर दिया है, ताकि जब ये सर्विस करें तो ईसीएम के अंदर जो है ना पानी ना चला जाए। तो इसका जो फॉल्ट था, इसका क्रैंक का जो बोल्ट है ना वो लूज़ था, जिसकी वजह से जो है ना पल्स ईसीएम तक सही नहीं पहुंच रहे थे। अभी लगाते हैं सलफ। लगाओ यार सलफ लगाओ आप, बिस्मिल्लाह पढ़ के ना, अल्लाह का नाम लेकर लगाओ यार सलफ। अभी जो है ना ये सलफ लगाओ, अल्लाह करम करे। न्यूट्रल देख लेना। सो तेरी खैर। ओ माशाल्लाह माशाल्लाह, गाड़ी जो है ना स्टार्ट हो चुकी है माशाल्लाह। ये देख सकते हो आप, गाड़ी जो है ना अभी स्टार्ट कर रहे हैं दोबारा। ये हल्की रेस दो। रेस भी सही ले रही है। हाँ रेस सही ले रही है गाड़ी। बस बस बस। गाड़ी जो है माशाल्लाह से स्टार्ट हो गई है। आइडल पर थोड़ी जो है ना वो हेजिटेटिंग कर रही है, हल्की सी जो है ना मिसिंग कर रही है। थ्रॉटल स्प्रे के साथ जैसे क्लीन होगी गाड़ी जो है ना ओके हो जाएगी। हाँ हाँ साहब सुनाएं। माशाल्लाह हो गई है आपकी गाड़ी स्टार्ट। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह हो गई। चले जी माशाल्लाह गाड़ी जो है ना स्टार्ट हो चुकी है। ये आप देख सकते हो। ईसीएम का कवर लगाओ यार, बोल्ट इसके लगाओ, इसको टाइट करो। इस गाड़ी का जो है ना ओनली फॉल्ट यही था कि इसकी जो क्रैंक वाला इसका जो बोल्ट है ना बड़ा 17 वाला वो लूज था, जिसकी वजह से जो है ना गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। ईसीएम को जो है ना सही सिग्नल नहीं मिल रहा था। इसमें बोल्ट गया आपको बात ये वाला, बाकी अभी जो है ना ओके।